हाय दोस्तों, नमस्कार। मैं मनोहरलाल कुमावत आपको ये बताने जा रहा हूँ। जब आप किसी क्षेत्र में एजुकेशन प्राप्त करते हो, उससे पहले उस एजुकेशन में किस संस्था या कोई कॉलेज हो उसके बारे में आपको चेक करना ज़रूरी होता है। जैसे मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जैसे मेरे को आईटीआई में एडमिशन लेना है, तो आईटीआई में एडमिशन लेना है तो आपको मैं बताने जा रहा हूँ। जैसे फ्रॉड आईटीआई होती है, वो क्या होता है, एक दूसरे का विद्यार्थी का एडमिशन एक दूसरी कॉलेज में करवा देते हैं। किसी भविष्य खराब होता है बच्चे का, इसलिए आपको उससे पहले चेक करना जरूरी होता है। मैं आपको बता रहा हूँ आईटीआई के बारे में। जब आईटीआई में एडमिशन लेना हो तो आपको कैसे चेक करें, तो आपको पहले गूगल में जाना है। देखो, मैं गूगल में ऑन कर दिया। ये गूगल मैंने ऑन कर दिया। इसमें आपको क्या सर्च करना है, एनसीईटी। ये देखो, एनसीईटी मिस पोर्टल लिखा हुआ आ रहा है, इसके ऊपर आप मैंने क्लिक किया, देखना अभी खुल जाएगा। ये खुल गया। तो ये एनसीईटी मिस पोर्टल आपका खुल गया है कॉलेज की एंड आईटीआई। इसमें आईटीआई में जाना है आपको। देखना, ये आईटीआई में गए तो ये देखो, आईटीआई में जाने के बाद में आईटीआई कोड लिखा हुआ आ रहा है, इसमें आपको सर्च करना है। इसमें सर्च हो गया, ये खुल गया। जिस स्टेट से आपको आईटीआई करनी होती है उसमें आपको चूज करना होता है। जैसे मैं राजस्थान में आईटीआई है उसके बारे में जानना चाहता हूँ, तो ये देखो, आपको राजस्थान लिखा हुआ आ रहा है, ये देखना। मैं राजस्थान में क्लिक करूँगा। जैसे राजस्थान में क्लिक करूँगा तो जितने आईटीआई जिस अलग अलग ज़िले के अंदर जो आईटीआई है उसके बारे की लिस्ट खुलेगी। अब देखना, मेरे को राजस्थान के अंदर जयपुर में आईटीआई के बारे में देखना है। ये देखो, मैंने जयपुर में आईटीआई के बारे में क्लिक किया है। अब ये खुल रहा है, ये खुल गया। जैसे अब ये खुलने के बाद में जयपुर ज़िले में जितनी भी आईटीआई है उनकी लिस्ट खुल जाती है। लिस्ट खुलने के बाद में जैसे आपको जिस आईटीआई के बारे में जानना होता है उसके बारे में आप इसमें देख सकते हो। वो मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसे देख सकते हो आप, देखने का भी। ये देखो, बीएनई कॉलेज के बारे में आपको मेरे को देखना है। ये देखो, मैंने क्लिक कर दिया बीएनई कॉलेज पे। ये बीएनई कॉलेज की वेबसाइट आ गई। आप वेबसाइट पे भी देख सकते हो, अगले को मेल करके भी देख सकते हो, अगले को मेल भी कर सकते हो। ये कॉलेज कोड हो गई, ये कौन सी डेट को ओपन हुई है कॉलेज, इसके बारे में आपको पता चल जाएगा। दूसरी बात, आपको इसका एड्रेस पता चलेगा, एड्रेस कौन सी लोकेशन पे है उसके बारे में आप चेक कर सकते हो। दूसरी बात, आपको कौन सी ट्रेड से करनी होती है। इलेक्ट्रिशियन ट्रेड है ओनली मात्र इसके पास। जो बीएनई कॉलेज है इनके पास इलेक्ट्रिशियन ट्रेड है। जैसे आप किसी दूसरे में देख रहे हो, किसी दूसरी आईटीआई में एडमिशन करा देते हैं एक दूसरे के थ्रू, तो इसलिए उससे अपने विद्यार्थी को नुकसान हो जाता है, क्योंकि आने जाने में किसी दूसरी जगह एग्ज़ाम देने में तकलीफ होती है। अब मैंने यहाँ इलेक्ट्रिशियन ट्रेड के बारे में आपको दिखा दिया है। इनके पास कितनी सीटें हैं, कितनी भर चुकी है, कितनी एडमिशन अभी बाकी चल रही हैं, ये भी आप इसमें देख सकते हो। दोस्तों, इस वीडियो को देखना और सभी को शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें।